Good morning, students. As you know that what is day today? 5 January 2022. And day today is Tuesday. From today, we will start our revision work of international politics. The chapter first is Era of Cold War. In this chapter, we will study about the Cold War here. Firstly, I have to know about the Cold War, that what do you understand by the Cold War? So, बेटा आप क्या है Cold War के बारे में हम पढ़ेंगे यहाँ पे जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं. Era of Cold War. Era of Cold War means शीत युद्ध का समय. First of all, you have to know about the meaning of the Cold War. Sheet Yudh kya hota hai? What is the Cold War? Cold War Rivalry of powers. Rivalry of powers. Okay, it was the war of idols. It was the war of idols. क्या था ये वो था विचारधारा आइडियोलॉजी. एट प्रेजेंट इन द वर्ल्ड टू टाइप्स ऑफ आइडियोलॉजी हो से फर्स्ट वन इज कैपिटलिज्म, सेकंड वन इज सोशलिज्म. कैपिटलिज्म क्या है बेटा? कैपिटलिज्म है पूंजीवाद. कैपिटलिज्म पूंजीवाद, सोशलिज्म साम्यवाद. In the capitalism, we gave the preference to the private property. Write down here. In the capitalism, gave the preference to private property. And in the socialism, we gave the preference to the society. Give the preference to the society. Okay, जो capitalism होता है, जो पूंजीवाद होता है, in the capitalism ideology, we gave the preference to the private property. That in the private property and the privatization, a individual person can do the work and can do the hard work, and according to that hard work, according to her or his hard work, the person can get the profit. Okay? और जो profit होगा वो किसका होगा? वो एक particular individual person का होगा. Like at present you can see in India, अगर ये school building है, ठीक है, school building है, तो school building से जितना भी profit होता है वो किसका है? School के ओनर का, ठीक है. एक पर्टिकुलर पर्सन का जितना भी प्रॉफिट होगा वो किसका होगा? स्कूल के ओनर का होगा, एमडी का होगा. क्लियर? एंड इन द सोशलिज्म वी गेव द प्रेफरेंस टू द सोसाइटी एंड ऑल द वर्क डन अंडर द गवर्नमेंट. और सारे के सारे वर्क किसके अंडर होते हैं? गवर्नमेंट के अंडर. इट मीन्स द ऑल द प्रॉफिट ऑफ द स्कूल इज गोइंग टू द गवर्नमेंट. एंड आफ्टर that the government will decide what will the government do of that money. ठीक है, कि जो government है वो उस money का क्या करेगी. Clear to everyone बेटा? Here you have to know about the USA and the USSR. USA
यूएसए बताओ बेटा क्या होता है? यूनाइटेड सिस्टम ऑफ सोवियत अमेरिका और यूएसएसआर यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिज्म रिपब्लिकन कंट्रीज। ओके, तो ये क्या है आपका बेटा, ये था कोल्ड वॉर। व्हेन द कोल्ड वॉर स्टार्टेड आफ्टर द सेकंड वर्ल्ड वॉर the cold war began. Before the ending of the second world war, we did study about the first world war. When the first world war began in the 1914 and ending of the cold war, the first world war 1918. Okay, first world war. And after a long period, Second World War began in 1939. And in the ending of the Second World War, that is 1945. In the first World War, two powers were there, two blocks were there, Allied and Axis. Allied, in the Allied, all the European, mostly European countries were there. Like in France, America, Britain, Australia, okay? And in the Axis, Germany, Japan, Italy. Okay, and here you have to know about the how the Second World War ended. The Second World War ended kab hua tha beta, jab aapke upar ban the USA ban USA dropped the bomb, dropped the atom bomb on Hiroshima and Japan. बेटा ये क्या था, जो आपके शीत युद्ध के दौरान जो आपका प्रथम विश्व युद्ध हुआ और द्वितीय विश्व युद्ध हुआ वो किस किस के बीच में हुआ था? अलाइड और एक्सिस के बीच में, ठीक है? अलाइड में कौन था? फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन एंड इन द एक्सिस ब्लॉक जर्मनी, जापान एंड इटली वर देयर। ओके, और वो एंड कब हुआ? हाउ द सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड वेन द यूएसए ड्रॉप्ड द एटम बॉम्ब ऑन द हिरोशिमा एंड द नागासाकी। हिरोशिमा एंड नागासाकी, ये क्या था बेटा? हिरोशिमा एंड नागासाकी आर द टू फेमस सिटीज ऑफ द जापान, ठीक है? जापान किसकी साइड पर बेटा? एक्सिस की तरफ, ठीक है? एक्सिस की तरफ, यहाँ पर इस साइड को था अमेरिका। जब अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी जो किसके टू फेमस सिटीज है जापान के, उनके ऊपर क्या कर दिया? एटम बॉम्ब से अटैक कर, ठीक है? वो हुआ कब था? अगस्त 1945, ठीक है? आफ्टर दैट टू ब्लॉक्स, टू सुपर पावर्स कम इन द फ्रंट ऑफ वर्ल्ड। फर्स्ट वन इज यूएसए एंड सेकंड वन इज यूएसएसआर। एक तरफा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, सेकेंड वन इज यूएसएसआर, दूसरी तरफ था आपका यूएसएसआर, आपका सोवियत संघ। ओके बेटा, क्लियर अबाउट द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड द सेकेंड वर्ल्ड वॉर। और जो यूएसए था और यूएसएसआर कैसे क्या हो गए, द टू सुपर पावर्स आ गए थे और उनके बीच में कंपटीशन हो गया उस तक। After the Second World War, the competition was there between the USA and USSR. Which type of competition, beta? To prove themselves the superior. They want to prove superior to themselves in front of the world. Okay? वो क्या करना चाहते थे? अपने आप को superior show करना चाहते थे world के सामने. Got it, beta? तो यहाँ पे हम यहाँ डिस्कस करेंगे अब द फर्स्ट एरिनास ऑफ द कोल्ड वॉर। इट इज अ इम्पोर्टेंट टॉपिक, सो प्लीज
वॉच दिस वीडियो वेरी केयरफुली, दैट इज क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। क्यूबन इस टॉपिक से बेटा आपका 2 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, ठीक है? तो आपको ये बहुत ध्यान से आपको देखना है, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस 2 या 1 मार्क्स का इससे क्वेश्चन आता है 101%। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या है बेटा? क्यूबा इज ए आइलैंड। क्यूबा क्या है? आइलैंड। इट इज नियर बाय द USA, but follower of the USA, follower of the USA. क्या है बेटा? क्यूबा इज ए आइलैंड। जो क्यूबा है एक द्वीप है जो किसके USA के नियर बाय है, एंड क्यूबा इज अ फॉलोवर ऑफ द USSR। फॉलो किसकी आइडियोलॉजी करता है? USSR की आइडियोलॉजी करता है, ठीक है? तो क्या हुआ, इन द अप्रैल 1961 में जो USSR है, USSR क्या करता है? USSR अपनी जो मिसाइल्स होती थी वो कहाँ पे तैनात कर देता है? क्यूबा में। क्यों? क्योंकि एज हियर वी विल स्टडी वन मोर पॉइंट, वन मोर क्वेश्चन, दैट व्हाई द स्मॉल कंट्रीज, व्हाई द स्मॉल कंट्रीज वॉन्ट्स टू, व्हाई द स्मॉल कंट्री वॉन्ट्स टू इन्वॉल्व या पार्टिसिपेट कोल्ड सेकेंड। ये भी क्वेश्चन सेकेंड टाइम से बनता है, वाई द आइडल्स, वाई द बिग सुपर पावर्स वॉन्ट्स टू इन्वॉल्व द स्मॉल कंट्रीज इन देयर ब्लॉक। कि क्यों जो बड़े सुपर पावर्स थी वो स्मॉल कंट्रीज में अपने अंदर पार्टिसिपेट करना, पार्टिसिपेट मतलब उनको अपने में इन्वॉल्व करना चाहती थी, बिकॉज दे वॉन्ट्स टू शो द सुपीरियरिटी, दे वॉन्ट्स टू शो देयर सुपीरियरिटी। और वो सुपीरियरिटी जैसे यहाँ पे क्या था, आइडियोलॉजिकल वर्क था, विद द हेल्प ऑफ दीज स्मॉल कंट्रीज द सुपर पावर वॉन्ट्स टू शो देयर पावर्स, शो देयर आइडियोलॉजी स्प्रेडनेस। कि हमारी जो आइडियोलॉजी है इतने कंट्रीज उसके फेवर करते हैं, मतलब वो इतनी अच्छी है कि इतने कंट्रीज उसको फेवर करते हैं, ठीक है? इसीलिए क्वेश्चन यहाँ से अराइज होगा, इस क्वेश्चन के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, जो क्यूबा था, क्यूबा किसका फॉलोअर है? USSR का। और USA क्या है? उसके नियर बाय है, ठीक है? तो दोनों के बीच में एज वी नो दैट द कोल्ड वॉर वॉज गोइंग ऑन बिटवीन द USA एंड द USSR, ठीक है? तो मिसअंडरस्टैंडिंग या अपने आप को अपनी सिक्योरिटी के लिए, तो दोनों कंट्रीज, दोनों सुपर पावर्स क्या करना चाहती थी? अपने आप को सिक्योर फील कराना चाहती थी। फॉर दैट द USSR ने क्या किया, अब पुट द मिसाइल्स इन द क्यूबा। उसने अपने मिसाइल्स कहाँ पुट कर दी? क्यूबा में कर दी, ताकि क्यूबा को जो USA है अपने अंदर इन्वॉल्व ना कर। Got it बेटा? At that time who was the यहाँ पे लिखो president of US, निकिता क्रुश्चेव। निकिता क्रुश्चेव कौन था उस टाइम? President of the USSR, और आपका president of the US बेटा, द एग्जामिनर कैन आस्क यू द प्रेसिडेंट ऑफ द USSR ड्यूरिंग द क्यूबा मिसाइल क्राइसिस। सो प्लीज यू हैव टू लर्न ऑल दीज नेम्स, ओके? प्रेसिडेंट ऑफ क्यूबा, क्यूबा का कौन था बेटा? फिदेल कास्ट्रो। कौन था? फिदेल कास्ट्रो। तो उस टाइम पे क्या किया,
आपकी यूएसएसआर ने अपनी आर्मी और जो अपनी मिसाइल से कहाँ पे तैनात करा दी, क्यूबा में. आफ्टर द 3 weeks, हाउ मेनी है आफ्टर द 3 weeks वेन यूएस गॉट दिस न्यूज, द यूएसए प्रेसिडेंट गिव द वॉर्निंग टू द यूएसएसआर प्रेसिडेंट. किस टाइप की वॉर्निंग देता है कि या तो आप क्या कर लो, अपनी मिसाइल्स को रिमूव कर दो. यू हैव टू रिमूव योर मिसाइल्स अदरवाइज द अमेरिका विल अटैक ऑन यू. कि आप या क्या कर दो, या तो आप क्यूबा से अपनी मिसाइल्स रिमूव करा लो, ठीक है, अपने वहां से वेपन्स वगैरह अपनी मिसाइल वहां से क्या करा लो, हटा लो, अदरवाइज अमेरिका आपके ऊपर डायरेक्ट वॉर कर देगा, ठीक है. बट आफ्टर द फ्यू डेज द निकिता क्रुश्चेव एग्री फॉर इट एंड रिमूव देयर मिसाइल्स फ्रॉम द क्यूबा, ठीक है. ये क्या था, क्यूबा मिसाइल क्राइसिस था. इट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इन दिस चैप्टर. क्यूबा मिसाइल क्राइसिस क्लियर बेटा, कि क्यूबा क्या है, क्यूबा में मिसाइल क्या कर दी थी, तैनात कर दी थी किसने, यूएसएसआर ने. किसके लिए की थी, ताकि अपने आप को सेफ किया जा सके, लेकिन यूएसए को क्या हो गया, खतरा हो गया, कहीं यूएसएसआर क्यूबा के थ्रू हमारे ऊपर क्या ना करा दे, अटैक ना करा दे. इसलिए उसने क्या किया, वॉर्न किया निकिता क्रुश्चेव को कि आप यहाँ से अपनी आर्मी को हटा लो, अपनी मिसाइल्स को हटा लो, अदरवाइज मैं आपके ऊपर अटैक करा, ठीक है. तो क्यूबा के जो मिसाइल्स वहां पे लगाई थी उसको क्या कर दिया, ब्लॉकेड कर दिया, ठीक है. जो यूएसए है, यूएसए की मिलिट्री ने उसको ब्लॉकेड कर दिया. उसके बाद एग्रीमेंट हुआ और दोनों क्या हो गई, दोनों आपकी कंट्री ब्लॉक्स एग्री हो गए डायरेक्ट वॉर ना करने के. गॉट इट बेटा, इट वॉज द टॉपिक ऑफ क्यूबा मिसाइल क्राइसिस, ठीक है बेटा. नाउ एज आई टोल्ड यू फ्रॉम दिस टॉपिक, वन क्वेश्चन अराइज दैट व्हाई द स्मॉल कंट्रीज वॉन्ट्स टू पार्टिसिपेट इन द कोल्ड वॉर एंड नेक्स्ट वन, और व्हाई होल वर्ल्ड, ठीक है. तो वो क्या करना चाहते
आइडियोलॉजी को स्प्रेड करना चाहते थे। वो आइडियोलॉजी स्प्रेड कब होगी? वेन द स्मॉल कंट्री विल फॉलो देयर आइडियोलॉजी, ठीक है। और वो अपने आप को, मतलब जितनी उनकी आइडियोलॉजी स्प्रेड होगी उतना उनका डोमिनेंस स्प्रेड होगा, ठीक है। विद द हेल्प ऑफ द स्प्रेडनेस ऑफ देयर आइडियोलॉजी दे वांट्स टू शो, दे वांट्स टू इम्प्रूव देयर डोमिनेंस, दे वांट्स टू इम्पोज देयर डोमिनेंस ऑन द स्मॉल कंट्रीज, ठीक है। तो सेकेंड रीजन था स्प्रेड देयर आइडियोलॉजी। क्लियर बेटा? थर्ड वन इज यू फॉर मिनोरिटी पर्पस। सुपर पावर्स रिक्वायर द मोर मिलिट्री, ठीक है, मिलिट्री के लिए। सेकेंड थिंग फॉर देयर ज्योग्राफिकल यूज, फॉर ज्योग्राफिकल इन द डायरेक्ट वॉर, इन द डायरेक्ट वॉर दे कैन यूज द स्मॉल कंट्री ज्योग्राफी फॉर द स्पाई ऑफ द एनिमी कंट्री, ओके। अब ये क्या कर सकता है बेटा कि अगर कोई फॉलोवर है, जैसा कि एग्जाम्पल हम लेते हैं चाइना और पाकिस्तान का, ठीक है, अगर चाइना और पाकिस्तान फ्रेंड हो जाते हैं, इट मीन्स हमारे लिए बहुत क्या हो जाएगा, बहुत डेंजरस हो जाएगा हमारे लिए। क्यों हो जाएगा? क्योंकि बेटा अगर जैसे क्या है, पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान क्या चाहता है, अगर पाकिस्तान हमारे यहाँ से, मतलब अपने तरफ से तो हमारे स्पाई का निगरानी रख रहा है हमारे बॉर्डर पे, अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, पाकिस्तान के साथ कोई वॉर होने लग जाता है, तो अगर चाइना उसका फ्रेंड होगा तो चाइना के एरिया से वो हमारे ऊपर क्या रख सकता है, निगरानी रख सकता है, चाइना की तरफ से हमारे ऊपर अटैक कर सकता है। क्लियर टू एवरीवन? तो नेक्स्ट वन इज फॉर ज्योग्राफिकल यूज, वो वहां की ज्योग्राफी को यूज करना चाहता था, किस लिए, ताकि क्या हो सके, ताकि वो अगर कोई जो वॉर वो है कन्वर्ट हो जाता है किसी आपके डायरेक्ट वॉर में, तो वो क्या हो, तो वो उनका यूज कर सके, ठीक है। नाउ क्लियर टू एवरीवन टिल नाउ? ओके, योर नेक्स्ट टॉपिक इज द the emergence of the power block. Here I want to tell you about the emergence of the power block, as the two superpowers were keen on expanding their spheres of influence in different parts of the world, in a world sharply divided between the two alliance system, okay, and in the world one block spoke to the follower of the capitalism and one block was a follower of the socialism, okay. In a world sharply divided between the two alliances, a state was wanted to remain tied to its protection superpowers to limit the influence of the other superpowers and its alliances. The smallest units in the alliance used the link to superpower for their own purpose. The most of the Western Europe sided with the US and those of the Eastern Europe joined the Soviet camp. That is why these were also called the Western and the Eastern alliances. Here, beta, I want to show you that map. It is clear. ये बेटा आपका क्या है, मैप है आपका, ये यूरोप वॉज डिवाइडेड इनटू राइवल अलायंसेस ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर। जो ये यूरोप है, कैसे, किस में डिवाइड हो गया है, बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, जैसे कि ये क्या है, येलो,
नाटो मेंबर्स, ये जो नाटो क्या है, एक मिलिट्री अलायंस से ये सारे क्या है, नाटो के मेंबर्स है। ओके, नाटो जो क्या है बेटा, नाटो जो आपका एक मिलिट्री अलायंस से ये उसके मेंबर है, ठीक है। एंड नाटो वाज एस्टैब्लिश्ड आउट ऑफ द फोर्स इन 1949। ये सारे मेंबर क्या है, नॉर्वे, ब्रिटेन, लंदन, पेरिस, फ्रांस, स्पेन, ये आपके पेरिस के अंदर any type of query to you, then you can comment to me.